हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं माय नेम रिंगटोन मेक। भाई इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है आप अपने नाम के रिंगटोन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको खुलकर सब कुछ बताऊंगा कि कैसे आप अपने नाम के ज़रिए रिंगटोन बना सकते हैं। दो तरीका है यहाँ पे, मैं आपको एक तरीका नहीं दो तरीका बताया है और 2-3 एप्लीकेशन देख के मैंने एक एप्लीकेशन आपको प्रोवाइड किया है जो आपको बहुत काम में आएगा। और तो चलिए फ़िलहाल बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले बता दूं भाई, आप सभी देख रहे हैं फुल टू एपी के चैनल और मैं हूं आपके साथ, आपके होस्ट, आपके दोस्त। तो चलिए फ़िलहाल वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस में ये जो एप्लीकेशन आपको दिख रहा है FDMer, ये एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। अब भाई डाउनलोड कहाँ से करेंगे, इसके लिए बहुत सवाल आते हैं मन में, तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक आपको मिलेगा वहीं से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस मैं आपको थोड़ा सा और बता दूं। गाइस पहले आप एक बार देख लीजिए कि एप्लीकेशन काम बेसिकली कैसे करते हैं, ठीक है, उसके बाद यूज़ कीजिए, ना कि मैं बोल दिया आप डाउनलोड कर लिए, ऐसा नहीं है भाई, पहले देख लो। तो चलिए फ़िलहाल इसको ओपन करते हैं। तो जैसे कि मैं एप्लीकेशन को ओपन कर रहा हूँ और सबसे पहले आप अपने डेटा को ऑन रखना, ठीक है गाइस, डेटा इंटरनेट को ऑन रखना। तो अपने नाम से कैसे रिंगटोन बना सकते हैं वही मैं आपको दिखा देता हूँ। मेक रिंगटोन और सर्च रिंगटोन, यहाँ पे दो टैब दिए गए हैं। तो ये आप देख सकते हैं मेक रिंगटोन, और वहाँ पे और एक है जो कि है आपका सर्च रिंगटोन, ये दूसरा है ना। तो अब मैं बता देता हूँ दो क्या चीज़ है, मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि रिंगटोन खुद बनाना, तो मेक रिंगटोन, ये तो बेसिकली हम सबको पता है। तो यहाँ पे जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आपका नाम दे दीजिए, जैसे कि फुल टू APK मैं यहाँ पर दे दिया ये नाम। और समवन इज़ कॉलिंग यू, यहाँ पे कौन सा मैसेज आप देना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर योर डैड इज़ कॉलिंग, योर वाइफ इज़ कॉलिंग, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, यहाँ पे ये सेट कर दिया। और बैकग्राउंड म्यूज़िक पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारा है, आप देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारा म्यूज़िक दी गई है, तो आप देख सकते हैं। तो क्रिएट रिंगटोन पे मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए नेम रिंगटोन्स, यहाँ पे थोड़ा सा वक्त लगा रहे हैं, अब हमारे सामने तैयार होके आ चुके हैं। गाइस बहुत सारा एप्लीकेशन आपको मिलेगा मार्केट में कि भाई ये कर सकते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन मैंने 2-3 एप्लीकेशन देखा, उसके बाद ये मेरे को सबसे अच्छा लगा, इसी वजह से मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। यहाँ पर से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए एक बार प्ले करके देखते हैं। तो गाइज़ जैसे कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पर फुल टू APK ऐसा इंग्लिश वर्ड है नहीं, ऐसे हम जैसे बोल रहे हैं इंग्लिश में वैसे तो नहीं बोल सकते। तो यहाँ पर मैं बैक कर रहा हूँ, यहाँ पे कोई नाम डालता हूँ, जैसे कि यहाँ पे नाम डाल रहा हूँ, जेम्स डाल दिया मैंने। ओके गाइज़, तो यहाँ पे मैंने क्रिएट रिंगटोन पे फिर से क्लिक किया। अब देखिए नाम कैसे बोलेगा, जेम्स प्लीज पिक अप द फोन। तो गाइस यहाँ पर से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, जैसे कि आप सबको पता है ये डाउनलोड बटन है, यहाँ पर क्लिक करने से डाउनलोड हो जाएगा, आप प्रिंटर में बदल लेंगे। तो चलिए फिलहाल दूसरी चीज़ बताते हैं आप। तो बैक कर दिया मैंने, तो यहाँ पर एक लिखा है सर्च रिंगटोन, तो गाइस आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब मैं आपको बता देता हूँ क्या यहाँ पर से क्या होते हैं। तो बेसिकली हाउ टू फाइंड रिंगटोन्स, यहाँ पे बेसिक चीज़ लिखा है, ये आपको मैं आपको बता चुका हूँ खुलकर। तो यहाँ पे एंटर फर्स्ट नेम, तो यहाँ पे भाई नाम डाल देते हैं, जैसे कि जॉनी डाल दिया मैंने। उसके बाद ये जो सर्च बटन है यहाँ पे सर्च करना है, सर्च पे क्लिक किया। इसके बाद इंटरनेट में आपको जॉनी नाम से जो भी रिंगटोन्स है सभी आपके सामने मौजूद हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हाउ गो टू डाउनलोड, यहाँ पे क्लिक किया। तो आपके अब डाउनलोड करने के लिए आपको एक ब्राउज़र चूज़ करना होगा, उसके बाद ही डाउनलोड कर पाएंगे। तो जैसे कि मैं टेम्पोरेरी चूज़ कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए, तो यहाँ पे देखिए, तो आपके सामने यहाँ पर जो है ये खुलकर आ चुका है। अब ये देखिए बहुत सारा है भाई, आपके सामने बहुत सारा है। तो यहाँ पर देखिए ये जो है, अगर आप डाउनलोड पे क्लिक करते हैं यहाँ पर तो आपके डाउनलोड हो जाएगा। तो गाइस मैं
जो बताना चाहता था वो आपको थोड़ा सा खुलकर बता देता हूँ। ये जो 2 चीज़ है ना, यहाँ पर से आप अपने नाम के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं इसमें से, ठीक है गाइस। इसमें से आप अपने नाम के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं और ये 2 नंबर जो हैं इसमें से आप इंटरनेट से निकाल सकते हैं। तो ये दोनों ही फ़र्क है और कुछ नहीं। तो मुझे उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया है। अगर आपको पसंद आते हैं तो कमेंट करके ज़रूर मुझे बताना, और कैसा वीडियो नेक्स्ट में आप चाहते हैं वो वहाँ पर डाल दीजिए। आपका किस बारे में प्रॉब्लम है डाल दीजिए, मैं उस बारे में वीडियो बनाता हूँ। तो थैंक यू सो मच, बने रहिए ऐसे ही और आप सब बहुत खुश रहिए।